आजकल इस रेनी सीजन में खांसी की समस्या ज़्यादा हो रही है, वायरल ज़्यादा बढ़ रहा है। उससे बचने के लिए आपको क्या करना है, घर पे एक सिंपल सा फार्मूला आपको यूज़ करना है। आप मोटा सा प्याज लें और थोड़ा खोखला करें उसे, और उसके अंदर जो है थोड़ा सा हल्दी भर लें उसके अंदर। इसको भरने के बाद इसको आपको आग के ऊपर पकाना है। पकाने के बाद ऊपर का छिलका उतार देना है, और उतारने के बाद जो है इसका थोड़ा टेम्परेचर नॉर्मल होने दें। उसके बाद इसको कूट कर इसका रस निकालें। रस निकालने के बाद इसमें थोड़ा सा शहद मिलाकर और दिन में 3 बार लें। ऐसा लेने से आपकी जो पुरानी से पुरानी खांसी है वो भी दूर हो जाती है।